इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं जुकाम, खांसी, दमा, सांस की बीमारी में क्या क्या नहीं खाना चाहिए, क्योंकि अक्सर लोग भूल जाते हैं इस बीमारी में और बीमारी बढ़ जाती है। दवा खाते खाते भी आराम नहीं आता है। तो इसके लिए आपको हम परहेज बता रहे हैं कि क्या क्या नहीं खाना चाहिए। चिकनाई, खटाई, मिठाई, खीर, चावल, दही, छाछ, तेल, डालडा, सरसों, आइसक्रीम, फ्रिज का पानी, कोल्ड ड्रिंक्स, फास्ट फूड, जंक फूड और तली हुई चीज़ें, गरम मसाला, इमली, अमचूर की खटाई, कैरी, अचार, ठंडी हवा, ठंडा पानी और धूल कण, पराग कण, नमी युक्त और गंदे वातावरण से बच के रहना चाहिए। जहाँ प्रदूषण है वहीं भी नहीं जाना चाहिए, वहाँ से भी आपको बच के रहना चाहिए। नमस्कार।